देखिए दोस्तों, किसी के लिए हम जड़ ढूंढने के लिए आ रखे हैं। तो ये जड़ किसी के पेट में दर्द हो रहा है। तो जब किसी की नाल खसक जाती है, नाल का मतलब है कि नाभि किसी की खसक जाती है तो पेट में दर्द होता है। तो उस स्थिति में इस जड़ को दिया जाता है। तो आज हम यही लेने आ रखे हैं। वाह, अमरूद भी पक रहे हैं, देखो अपना आप ही गिर भी रहे हैं, इतने ज़्यादा पक गए हैं। ये चकोतरे लगे हैं यहाँ पे। डोगी भी आ रहा, बता तू कहाँ आ गया भाई?